नमस्कार दोस्तों, मेरे YouTube चैनल हेल्थ टिप्स इन हिंदी में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे खांसी, पेट दर्द, खट्टी डकार को झट दूर करता है सौंफ और सौंफ के 10 जबरदस्त फायदे। दोस्तों, आमतौर पर सौंफ को माउथ फ्रेशनर के तौर पर ही लोग इस्तेमाल करते हैं। सौंफ में कई औषधीय गुण मौजूद होते हैं जिनका सेवन करने से स्वास्थ्य को फायदा होता है। सौंफ को किसी भी उम्र में खाया जा सकता है। सौंफ में कैल्शियम, सोडियम, आयरन, पोटेशियम जैसे तत्व पाए जाते हैं। सौंफ का फल बीज के रूप में होता है और इसके बीज का प्रयोग किया जाता है। आइए जानते हैं सौंफ खाना स्वास्थ्य के लिए कितना फायदेमंद हो सकता है। नंबर 1, सौंफ खाने से पेट और कब्ज की शिकायत नहीं होती। सौंफ को मिश्री या चीनी के साथ पीसकर चूर्ण बना लीजिए। रात को सोते वक्त लगभग 5 ग्राम चूर्ण को हल्के गुनगुने पानी के साथ सेवन कीजिए। पेट की समस्या नहीं होगी व गैस व कब्ज भी दूर होगा। नंबर 2, आँखों की रोशनी को सौंफ का सेवन करके बढ़ाया जा सकता है। सौंफ और मिश्री समान भाग लेकर पीस लें। इसकी 1 चम्मच मात्रा सुबह शाम पानी के साथ 2 माह तक लीजिए। इससे आँखों की रोशनी बढ़ती है। नंबर 3, डायरिया होने पर सौंफ खाना चाहिए। सौंफ को बेल के गूदे के साथ सुबह शाम चबाने से अजीर्ण समाप्त होता है और अतिसार में फायदा होता है। नंबर 4, खाने के बाद सौंफ का सेवन करने से खाना अच्छे से पचता है। सौंफ, जीरा व काला नमक मिलाकर चूर्ण बना लीजिए। खाने के बाद हल्के गुनगुने पानी के साथ इस चूर्ण को लीजिए। यह उत्तम पाचक चूर्ण है। नंबर 5, खांसी होने पर सौंफ बहुत ज्यादा फायदा करता है। सौंफ के 10 ग्राम अर्क को शहद में मिलाकर लीजिए। इससे खांसी आना बंद हो जाएगा। नंबर 6, यदि आपको पेट में दर्द होता है तो भुनी हुई सौंफ चबाइए। इससे आपको आराम मिलेगा। सौंफ की ठंडाई बनाकर पीजिए। इससे गर्मी शांत होगी और जी मिचलाना भी बंद हो जाएगा। नंबर 7, यदि आपको खट्टी डकारें आ रही हो तो थोड़ी सी सौंफ पानी में उबालकर मिश्री डालकर पीजिए। 2-3 बार प्रयोग करने से आराम मिल जाएगा। नंबर 8, हाथ पांव में जलन होने की शिकायत होने पर सौंफ के साथ बराबर मात्रा में धनिया लेकर कूटकर, छानकर तथा मिश्री मिलाकर खाना खाने के पश्चात 5 से 6 ग्राम मात्रा में लेने से कुछ ही दिनों में आराम हो जाता है। नंबर 9, अगर गले में खराश हो जाए तो सौंफ चबाना चाहिए। सौंफ चबाने से बैठा हुआ गला भी साफ हो जाता है। नंबर 10, रोजाना सुबह शाम खाली सौंफ खाने से खून साफ होता है, जो कि त्वचा के लिए बहुत फायदेमंद होता है। इससे त्वचा में चमक आती है। तो दोस्तों, ये थे सौंफ के 10 जबरदस्त फायदे। आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा? प्लीज लाइक व शेयर जरूर करें। हम आप तक नई नई वीडियो पहुंचाते रहें। इसके लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।